ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା ବା ଭଗ୍ନାଂଶର ପୂର୍ବ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେମାନେ ଯୋଗ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ପରିଚିତ ହୋଇଥିଲେ। ତେବେ ଆଜିର ଏହି ଶିକ୍ଷାଦାନରେ ବିୟୋଗ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଧାରଣା ପାଇବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଆଉ କେତେକ ଗାଣିତିକ ପ୍ରଶ୍ନର ସମାଧାନ ପନ୍ଥା ସ୍ଥିର କରିବା। ତେବେ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଯେପରି ଯୋଗ କ୍ଷେତ୍ରରେ ସମହର ବିଶିଷ୍ଟ ଭଗ୍ନାଂଶ ଥାଇ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସଂଗଠିତ ହେଉଥିଲା ଏବଂ ଏହାର ସମାଧାନ ପନ୍ଥା ଆମେ ସ୍ଥିର କରିପାରୁଥିଲେ, ଠିକ ସେହିପରି ଆଧାରରେ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆମେ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ହର ସମାନ ଥାଇ ଭଗ୍ନାଂଶ ଦ୍ୱୟ ମଧ୍ୟରେ ବିୟୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ସଂଗଠିତ ହେବା ବେଳେ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ଥିଲେ, ଯେପରି ଯୋଗ କାର୍ଯ୍ୟରେ ହରକୁ ସାଧାରଣ ରୂପେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ, ଠିକ ସେହିପରି ଆଧାରରେ ବିୟୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ମଧ୍ୟ ହରକୁ ସାଧାରଣ ରୂପେ ଲେଖାଯାଇଥାଏ ଏବଂ ଲବ ଦ୍ୱୟକୁ ବିୟୋଗ ଚିହ୍ନ ଦ୍ୱାରା ପରିପ୍ରକାଶ କରାଯାଇଥାଏ। ତେବେ ଆଠ ଫେଡ଼ାଣ ଚାରିର ମୂଲ୍ୟ ଚାରି ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ଭଗ୍ନାଂଶଟିକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଚାରି ବିଭକ୍ତକ ପାଞ୍ଚ ଲେଖିବାକୁ ହୋଇଥାଏ। ସେହିପରି ଭାବେ ସାତ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ, ତିନି ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ହରଦ୍ୱୟ ସମାନ ହେତୁ ହରକୁ ସାଧାରଣ ରୂପେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଲବଦ୍ୱୟର ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଆମେ ଚାରି ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ପାଇଥାଉ ଏବଂ ଚାରି ବିଭକ୍ତକ ଆଠର ଲଘିଷ୍ଠ ରୂପ ବା ମାନକ ରୂପ କହିଲେ ଆମେ ଏକ ବିଭକ୍ତକ ଦୁଇକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ଆଉ ଏକ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ବୁଝିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଭଗ୍ନାଂଶମାନଙ୍କର ହର ସମାନ ଥାଇ ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଉଭୟ ଯୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଓ ବିୟୋଗ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ କାର୍ଯ୍ୟ କଲାବେଳେ, ତେବେ ପ୍ରଥମେ ଯୋଗ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ହୋଇଥାଏ, ସେଥି ନିମନ୍ତେ ଆମେ ଏହାକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ତିନି ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ମିଶାଣ ଦୁଇ ବିଭକ୍ତକ ଆଠକୁ ବନ୍ଧନୀ ମଧ୍ୟରେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଏହାପରେ ବିୟୋଗ ଚିହ୍ନ ଦେଇ ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ଲେଖିବାକୁ ହୋଇଥାଏ। ତେବେ ପ୍ରଥମତଃ ଆମେ ଭଗ୍ନାଂଶ ଦ୍ୱୟର ଯୋଗ ସ୍ଥିର କଲେ ହରକୁ ସାଧାରଣ ରୂପେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଲବଦ୍ୱୟ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ଏବଂ ଏହାପରେ ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ତେବେ ସମଷ୍ଟି ସ୍ଥିର କଲେ ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ହୋଇଥାଏ, ଫେଡ଼ାଣ ପାଞ୍ଚ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା ଏବଂ ଏହାପରେ ହରକୁ ସାଧାରଣ ରୂପେ ନେଇ ବିୟୋଗ କ୍ରିୟାରେ ସାମିଲ କରି ଉଭୟ ଲବକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ଅର୍ଥାତ୍ ପାଞ୍ଚ ଫେଡ଼ାଣ ପାଞ୍ଚ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଏହାର ମୂଲ୍ୟ ଶୂନ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ଲେଖିବାକୁ ହୋଇଥାଏ। ତେବେ ଶୂନ ବିଭକ୍ତକ ଆଠ ଯେ ଶୂନ ହରଣ ଆଠ ହୋଇଥାଏ, ତେବେ ଏପରି ହରଣ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଆମେ ଏହାର ମୂଲ୍ୟ ଶୂନ ଲେଖିଥାଉ। ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା କ୍ଷେତ୍ରରେ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟ କଲାବେଳେ ଏଭଳି ଏକ ପରିସ୍ଥିତି ଆସିଥାଏ ଯେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କର ହର ଅସମାନ ଥାଏ, ଅର୍ଥାତ୍ ସମହର ବିଶିଷ୍ଟ ଭଗ୍ନାଂଶ ନଥାଇ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟ କଲାବେଳେ ଆମେ ଯେପରି ଭାବେ ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରୁଥିଲେ, ଠିକ୍ ସେହିପରି ଭାବେ କାର୍ଯ୍ୟଟିକୁ ମନେ ପକାଇବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଏହାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ସମାଧାନ କରିପାରିବା। ଏକ ବିଭକ୍ତକ ଦୁଇ ଫେଡ଼ାଣ ଏକ ବିଭକ୍ତକ ତିନିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ? ପ୍ରଥମତଃ ଆମେ ଦୁଇଟି ଭଗ୍ନାଂଶର ହର ସମାନ କରିବାକୁ ହୋଇଥାଏ। ଉଭୟ ହର ଏବଂ ଲବ କ୍ଷେତ୍ରରେ ତିନି ଗୁଣିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା, ଠିକ୍ ସେହିପରି ଭାବେ ଏକ ବିଭକ୍ତକ ତିନି ସ୍ଥଳରେ ଉଭୟ ଲବ ଏବଂ ହରରେ ଦୁଇ ଗୁଣିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଏକରେ ତିନି ଗୁଣିଲେ ତିନି ହୋଇଥାଏ, ଦୁଇରେ ତିନି ଗୁଣିଲେ ଛଅ ହୋଇଥାଏ। ତେବେ ଏକ ଗୁଣନ ତିନି ବିଭକ୍ତ ଦୁଇ ଗୁଣନ ତିନିର ମୂଲ୍ୟ ତିନି ବିଭକ୍ତକ ଛଅ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିଲେ। ଠିକ୍ ସେହିପରି ଭାବେ ଦ୍ୱିତୀୟ ଭଗ୍ନାଂଶଟିକୁ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଏହାକୁ ଆମେ ଲେଖିଲେ ଦୁଇ ବିଭକ୍ତକ ଛଅ ବୋଲି ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ଭଗ୍ନ ସଂଖ୍ୟା ଦ୍ୱୟର ହର ସମାନ ଥିବାରୁ ହରକୁ ସାଧାରଣ ରୂପେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଲବ ଦ୍ୱୟକୁ ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟ କଲେ ତେବେ ଆମେ ଯେଉଁ ନୂତନ ଭଗ୍ନାଂଶ ପାଇବା ତାହାକୁ ଆମେ ଏକ ବିଭକ୍ତକ ଛଅ ପଢ଼ିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଏକ ବିଭକ୍ତକ ଦୁଇ ଫେଡ଼ାଣ ଏକ ବିୟୋଗ ତିନିର ବିୟୋଗ କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆମେ ଲସାଗୁ ଆଧାରରେ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା। ଯଦି ଦୁଇ ତିନିର ଲସାଗୁ ସ୍ଥିର କରାଯାଏ ତେବେ ଏହାର ଲସାଗୁ ହେବ ଛଅ। ତେବେ ଲସାଗୁକୁ ଛଅ ରୂପେ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଅର୍ଥାତ୍ ହର କ୍ଷେତ୍ରରେ ଛଅ ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଲସାଗୁ ହରଣ ପ୍ରଥମ ଭଗ୍ନାଂଶର ହର, ତେବେ ଛଅ ହରଣ ଦୁଇ କହିଲେ ଆମେ ଭାଗଫଳ ତିନି ପାଇଥାଉ। ତେବେ ତିନିକୁ ପ୍ରଥମ ଭଗ୍ନାଂଶର ଲବ ଏକ ସହିତ ଗୁଣିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରି ଏକ ଗୁଣନ ତିନି ଲେଖିବା କାର୍ଯ୍ୟ କରିଥାଉ। ଠିକ୍ ସେହିପରି ଆଧାରରେ
लसागु हरण हर छरण तीन यार मूल्य दुई होई थाए तेबे द्वितीय भग्नांशर लब स्थल अर्थात एक दुई को गुणीबा कार्य करी उभय गुणफल स्थिर कले एक तीन गुणिले आम तीन पाई थाउ सेपरी भाव एक दुई गुणिले आम दुई पाई थाउ तीन और दुई मध्य वियोग चिन्ह दे हर क्षेत्र में छ लेखिबा कार्य करी वियोग कार्य कले आम जो नूतन भग्नांशटी पाई थाउ यहाँ आम एक विभक्त छ पढ़ा कार्य करश्नटी को पढ़ा कार्य कर समाधान को बुझा कार्य करवा एक फेरान पांच विभक्त छर मूल्य केते होता है प्रथम तो आमको एक को लेखिबा कार्य कले छभक्त छ लेखा होता है छभक्त छ कह अर्थ छरण छ को बुझा कार्य करे छरण छर मूल्य एक होता है तेबे एक परिवर्ते छ विभक्त छ लेखिबा कार्य करी या परे वियोग चिन्ह दे पांच विभक्त छ लेखिबा कार्य करिबा एवं उभय क्षेत्र रे आमे देखिया को पाउछंती जे कि हर समान अछि तेबे हर को साधारण रूपे लेखिबा कार्य करी लब क्षेत्र रे लेखिबा कार्य कले छ फेरान पांच लेखिबा कार्य करी थाउ तेबे छ फेरान पांच जे एक होइथाय तेबे एपरि स्थल नूतन भग्न संख्याटी अर्थात उत्तरटी लेखिबा कार्य कले एक विभक्त छ लेखिबा कार्य समाधान करथिबा प्रश्नटी को आमे एपरि भावे मध्य बुझिबा कार्य करि परिबा जेपरि एक को मध्य लेखिबा कार्य कले एक विभक्त एक लेखिबा कार्य करथाउ सेहिपरि भावे वियोग चिन्ह दे पांच विभक्त छ लेखिबा कार्य करबा तेबे हर मानकर ल सागु स्थल एक ओ छ र ल सागु स्थिर कले आमे लसागु छ पाई थाउ लसागु हरण हर अर्थात प्रथम भग्नांश क्षेत्र रे हर कहले आमे एक को बुझिबा कार्य करि थाउ छ हरण एक यहार मूल्य छ होई थाए तेबे एक रे गुणिबा कार्य करि अर्थात लब क्षेत्र रे गुणिबा कार्य करि याकु लेखिबा कार्य कले एक गुणन छ लेखिबा को होई थाए एवं या परे वियोग चिन्ह देई द्वितीय भग्नांशर हर कहले छ बुझा कार्य करे लसागु हरण हर तेज छरण छ अर्थात यार मूल्य एक होता है तेज आम स्थिर कर एक को लबरे गुणवा कार्य कले अर्थात द्वितीय भग्नांशर लबरे गुणवा कार्य कले पांच गुणन एक लेखा होता है तेज एपरी स्थल गुणफल स्थिर करियोग कार्य कले जो नूतन भग्न संख्याटी पाई तेबे याकु लेखिबा कार्य कले एक विभक्त छ आमे स्थिर करि परिथाउ पूर्व आधार रे समाधान करथिबा प्रश्न परि आउ एक प्रश्नटी आमको दिया जाइछि दुई को आमे लेखिबा कार्य कले दुई विभक्त एक लेखिबा कार्य करथाउ एवं या परे वियोग चिन्ह देई तीन विभक्त पांच लेखिबा कार्य करबा प्रथमत समहर विशिष्ट भग्नांश रे परिणत करबा कार्य करि वियोग कार्य करबाकु हेले आमको प्रत्येक भग्नांशर हर समान करने को तेरे एपरी स्थल जो भग्नांशर हर सान देखा पाचंती से हर क्षेत्र में आम पांच गुणवा कार्य करवा तेरे हर क्षेत्र में पांच गुणवा कार्य करवा संगे संगे लब क्षेत्र में पांच गुणवा कार्य करने तेरे यहाँ लेखा कार्य कले दुई गुणन पांच विभक्त एक गुणन पांच लेखा होता है या पर वियोग चिन्ह दे तीन विभक्त पांच लेखिबा कार्य करिबा दुई गुणन पांच र मूल्य दस होता है सेहीपरि एक गुणन पांच र मूल्य पांच होता है तेरे जो नूतन भग्नांशी लेखिबा कार्य कले या आम दस विभक्त पांच रूपे लेखिपारे से भाव वियोग चिन्ह दे द्वितीय भग्नांशी को लेखिले तीन विभक्त पांच लेखिले एवं एपरी परिस्थिति आम उभय भग्नांशर हर सामान हेतु हर को साधारण रूपे लेखिबा कार्य करी लबद्वयर वियोग फल स्थिर करने को वियोग कले आम उत्तर सात विभक्त पांच लेखिबा कार्य करे तेबे सात विभक्त पांच एक अप्रभूत भग्न संख्या होता हेतु यह मिश्र संख्या परिणत कर लेखिबा कार्य कले एक पूर्ण दुई विभक्त पांच लेखिबा को होता है पूर्व आधार रे स्थिर करथिबा प्रश्नटी को लेखिबा कार्य कले दुई विभक्त एक फेरान तीन विभक्त पांच लेखिबा कार्य करथाउ यहाँ को मध्य आमे एक ओ पांच रो लसागु स्थिर करी ए कार्य करी परिबा तेबे चलो यहाँ को बुझिबा कार्य करिबा
एक ओ पांच रो लसा को पांच होई थाए तेबे एपरि स्थल रे लसा को हरण हर अर्थात प्रथम भग्नांश रो हर कहिले एक बुझिबा कार्य करिताउ लसा को कहिले पांच बुझिबा कार्य करिताउ लसा को हरण हर अर्थात पांच हरण एक जार मूल्य पांच होई थाए तेबे या को लपरे गुणिबा कार्य कले 2 गुण रो 5 लेखिबा को होई थाए एवं या परे वियोग चिन्ह दिया जाय थाए तेबे प्रथम भग्नांश क्षेत्र रे जेपरि भाबे कार्यटी करिले द्वितीय भग्नांश स्थल रे मध्ये आमे सेई परि भाबे कार्यटी करिबा तेबे ल साबु कहिले आमे 5 को बुझिबा कार्य करिचंती द्वितीय भग्नांश रो हर कहिले 5 होई थाए ल साबु हरण हर यार मूल्य 1 होई थाए तेबे याकु द्वितीय भग्नांश रो ल परे गुणिबा कार्य कले 3 गुण 1 लेखिबा को होई थाए एवं यहाँ परे गुणन कार्य करी यहाँ को लेखिबा कार्य कले 2 गुणन 5 रो मूल्य 10 हेडान चिन्ह देई 3 गुणन 1 रो मूल्य 3 लेखिताउ विभक्तक 5 10 फेडान 3 विभक्तक 5 जे यहाँ को आमे 7 विभक्तक 5 लेखिताउ 7 वियोग 5 एक अप्रभूत भग्न संख्या हेतु यहाँ को मिश्र संख्या रे परिणत करी लेखिबा कार्य कले 1 पूर्ण 2 विभक्तक 5 लेखिबा को होइथाय वियोग कार्य कला बेले यदि मिश्र संख्या रे प्रश्नटी चली आसी थाए तेबे याकु तुरंत अप्रभूत भग्न संख्या रे परिणत करबा को होई थाए तेबे एक परि क्षेत्र रे प्रश्नटी को पढिबा कार्य कले 2 पूर्ण 1 विभक्तक 2 फेरण 1 पूर्ण 3 विभक्तक 4 रो मूल्य स्थिर करबा को जाई प्रथमे याकु आमे अप्रभूत भग्न संख्या रे परिणत कार्य करबा तेबे 2 रे 2 गुणिले 4 4 रे 1 मिसिले 5 अर्थात 5 विभक्तक 2 लेखिबा कार्य करी एवं या परे वियोग चिन्ह देई सेई परि 4 के 4 4 मिश्रण 3 7 होई थाए तबे या को लेखिबा कार्य करले 7 विभक्तक 4 लेखिबा को होई थाए 5 विभक्तक 2 स्थल रे हर रे 2 गुणिबा कार्य करी लबर मध्ये 2 गुणिबा को होई थाए तबे या परे वियोग चिन्ह देई 7 विभक्तक 4 लेखिबा को होई थाए 5 गुणन 2 जे 10 होई थाए 2 गुणन 2 जे 4 होई थाए तेबे भग्न संख्याटी को पढिबा कार्य कले 10 विभक्तक 4 पढिबा को होई थाए एवं या परे फेरण चिन्ह देई 7 विभक्तक 4 लेखिबा कार्य करिबा एवं एपरि स्थल रे आमे देखु चंती जे कि प्रत्येक भग्न संख्या रो हर 4 अछि अर्थात हर समान थाई हर को साधारण रूपे लेखिबा कार्य करी लबदय को वियोग चिन्ह द्वारा लेखिबा कार्य कले 10 फेरण 7 लेखिबा को होइताय मूल्य 3 विभक्तक 4 रे नैथिबा प्रश्न टिकु आमे ल साबु आधार मध्ये बुझिबा कार्य करि परिबा प्रथमत आमे 2 पूर्ण 1 विभक्तक 2 को 5 विभक्तक 2 लेखिबा कार्य करि 1 पूर्ण 3 विभक्तक 4 को 7 विभक्तक 4 रूपे लेखिबा कार्य करि सेमानंकर वियोग फल स्थिर करबा क्षेत्र रे 2 ओ 4 रो ल साबु निर्णय करबा को होइथाय तेबे 2 ओ 4 रो ल साबु कहिले आमे 4 को बुझिबा कार्य करिताउ तेबे ल साबु 4 को लेखिबा कार्य करि ल साबु हरण हर अर्थात प्रथम भग्नांश स्थल रे हर 2 हेतु 4 हरण 2 जार मूल्य 2 होइथाय तेबे प्रथम भग्नांश रो लब रे 2 को गुणिबा कार्य करि अर्थात 5 रे 2 को गुणिबा कार्य करि या परे वियोग चिन्ह दिया जाय थाए एवं या परे ल साबु हरण हर क्षेत्र रे ल साबु 4 रूपे पढिबा कार्य करि द्वितीय भग्नांश रो हर कहिले 4 बुझिबा कार्य करि थाउ तेबे एपरि स्थल रे 4 हरण 4 रो मूल्य 1 होई थाए तेबे 1 को द्वितीय भग्नांश रो लब अर्थात 7 रे गुणिबा कार्य करि लेखिबा कार्य कले 7 गुणन 1 लेखिबा को होई थाए 5 गुणन 2 रो मूल्य 10 या परे वियोग चिन्ह देई 7 गुणन 1 रो गुणफल स्थिर कले 7 स्थिर करि थाउ तेबे 4 लेखिबा कार्य करि 10 फेरण 7 विभक्तक 4 रो मूल्य 3 विभक्तक 4 लेखिबा कार्य करि थाउ वर्तमान आमे योग वियोग संपर्कित एक प्रश्नर समाधान पंथा स्थिर करिबा तेबे प्रथमे प्रश्नटी को पढिबा कार्य करिबा बापा आनिथिबा गोटिए केक रो 1 विभक्तक 3 अंश मीरा खाइला एवं 1 विभक्तक 4 अंश तार सान भाई कुना को देला तेबे केक रो आउ केते अंश बलदा रहिला तेबे प्रश्नटी को समाधान करिबा को जाई मने कर बापा आनिथिबा समुदाय के को 1 अंश धरिबा कार्य कले तेबे
बापा आनी तेबा के करो मीरा खाईला समान एक विभक्त को तीन अंश सही परिभावे मीरा कुना को देबारु कुना मध्य खाईला एक विभक्त को चार अंश मीरा वो कुना उभय मिसी खाईले समान एक विभक्त को तीन मिशाण एक विभक्त को चार अर्थात एक तीन और एक विभक्त को चार योग क्षेत्र में प्रथम आमको तीन और चार लसा को स्थिर करने को होता है तेरे तीन और चार लसा को स्थिर कले लसा को बार होता है तेज लसा को बार लिखा कार्य कर लसा को हरण हर अर्थात प्रथम भग्नांश स्थल हर तीन हेतु बार हरण तीन जे चार होता है चारि को आम प्रथम भग्नांशर लब रे गुणीबा कार्य कले एक गुणन चारि जे चारि होता है यापर मिशाण चिन्ह दे द्वितीय भग्नांशर हर स्थल चारि को पढ़ा कार्य करी एवं लसा को बार रूपे पढ़ा कार्य करी बार हरण चारि यार मूल्य तीन होता है तीन को यार लब रे गुणीबा कार्य कले एक गुणन तीन जे कि तीन होता है चारि मिशाण तीन विभक्त बार समान सात विभक्त बार अंश जहाँ कि मीरा और कुना खाइले प्रश्नानुसार केक राउ जिते अंश बड़का रहा समान समुदाय केक को आम एक अंश पढ़ा कार्य करते तेज उत्तर स्थिर करने को जा एक फेराण सात विभक्त बार लिखा कार्य कले एक को आम लिखा कार्य कले बार विभक्त बार होता है एक मूल्य सहित बार विभक्त बार मूल्य सामान होता है बार विभक्त बार फेराण सात विभक्त बार वियोग कार्य करने को जा हर को साधारण रूपे लिखा कार्य करी अर्थात हर क्षेत्र में बार लिखा कार्य करी लवद्वयर वियोग स्थिर कले बार फेराण सात सामान पांच होता है तेज भग्नांशी को पढ़ा कार्य कले पांच विभक्त बार पढ़ा कार्य करे केक्र पांच विभक्त बार अंश बड़का रहा।